वेलकम दोस्तों, हमारे पास ये देख सकते हैं टावर कूलर है जिसका ये बहुत आवाज़ कर रहा था। जिसका ये देख सकते हैं इधर से हमने पंखुड़ी निकाल ली जो यहाँ से टूट चुका है। देख सकते हैं यहाँ से देख सकते हैं। आपको अभी हम अलग करके दिखा देते हैं। यहाँ से इसको हम फेविक्विक से चिपकाने वाले अभी, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ हमारे सूर्या गोल्ड कंपनी का टावर फैन है और ये पूरे तरीके से देख सकते हैं इधर से टूट गया है, जिसकी वजह से बहुत ही ये आवाज़ कर रहा था और चल नहीं रहा था, ठीक है। तो सबसे पहले इसको सही सांठ से सही जगह पूरा बैठा लेंगे दोस्तों। देख सकते हैं ये सही तरीके से बैठा लिया है। उससे क्या करेंगे, इस पर सभी तरफ से थोड़ा थोड़ा फेविक डालेंगे। इधर और बचे उसमें भी डालेंगे, देख सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, अच्छे से हमने सही साइड फेविक्विक डाल लिया है, ठीक है। इसका इसको हम आपको दिखाते हैं फिट करके, ठीक है। ये हमारा बूथ लगे है प्लास्टिक का, इसको सेट करेंगे। अब करने वाले इसको हम फिट, ठीक है। तो इधर देखते हैं स्क्रू और इधर पे ये देख सकते हैं शाफ्ट को पहले सीधा कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, इसको पहले नीचे साइड को अच्छे से लगा लेंगे। ये आ गया हमारा ये होगा हमारा फिटिंग। स्क्रू को टाइट कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। अभी टाइट नहीं करेंगे, अब ऊपर टाइट को भी लगा लेंगे इस प्रकार से। उसके बाद इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे पेचकस की मदद से। ये तो हमारा हो गया टाइट। अब इसको भी दोनों स्क्रू लगा लेंगे, दोनों साइड एक स्क्रू एक साइड और इधर भी एक लगा लेंगे, ठीक है। इधर का हो गया टाइट फुल, इस साइड को भी टाइट कर लेंगे। अब हम आपको दिखाते हैं इसको चेक करके।